अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक ऐसा कावा जो कि आजकल मौसम तब्दील होने की वजह से बहुत से बच्चों को चेस्ट इन्फेक्शन है, खांसी है, गला ख़राब है, बगलम वाली लोगों को खांसी हो रही है। तो उसके लिए ये बहुत ही मुफीद है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुँच सके। तो ये कावा इतना मुफीद है कि आपकी जितनी भी पुरानी खांसी होगी इससे ख़त्म हो जाएगी। तो उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए, दालचीनी चाहिए, मलट्ठी चाहिए और 2 चुटकी के बराबर हमने सौंफ ले लेना है। तो चलिए अब हम इसको बना लेते हैं। तो इसके लिए आपने 2 कप पानी ले लेना है। ये बहुत ही मुफीद है, इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आपके घर में मौजूद ना हो। अगर आपके घर में मलट्ठी मौजूद नहीं है तो आप किसी भी कंसार शॉप से ले सकते हैं। इसमें मलट्ठी ऐड करेंगे, दालचीनी और सौंफ ऐड करेंगे। आपने इसको तब तक पकाना है जब तक कि 1 कप ना रह जाए, क्योंकि हमने 2 कप इसमें पानी ऐड किया था। तो इसका 1 कप पानी पककर रह जाना चाहिए, तब आप इसको पिए। ये कहवा सर्दियों में बच्चों के लिए बहुत ही मुफीद है। इससे बच्चों को सर्दी बिल्कुल भी नहीं लग सकती और जो चेस्ट इन्फेक्शन होगा वो भी बिल्कुल भी नहीं होगा। फिर हमारा कावा पकना शुरू हो गया है। कावे में से बहुत ही अच्छी और मज़े की खुशबू आती है, क्योंकि जो हमने इसमें दालचीनी और सौंफ ऐड की है उससे इसका कलर और खुशबू दोनों इसमें शामिल हो जाती है और इसका टेस्ट भी बहुत मज़े का बन जाता है। हमारा कावा पककर 1 कप रह गया है, तो अब हम इसको 1 कप में निकाल लेते हैं। तो इधर हमने अपना कावा छानकर 1 कप में ऐड कर लिया है। तो आपने मलट्ठी को नहीं फेंकना, क्योंकि ये 3 से 4 दफ़ा इस्तेमाल हो सकती है कहवे के लिए। तो इधर हमारा कहवा अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल तैयार हो गया है। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करना मत भूलें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।